आप सभी ने अपनी उंगली कभी न कभी जरूर फोड़ी होगी, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है उंगली क्यों फूटती है? कुछ लोग सोचते हैं कि जब आप ऐसा करते हैं तो ये वास्तव में हड्डियां चटकती हैं, लेकिन ये ऐसा कुछ भी नहीं है। आप देखते हैं कि हमारे जोड़ों में लुब्रिकेंट है जिसको हम सिनोवियल फ्लूइड कहते हैं, जिसमें गैस होती है, और जब आप अपनी उंगलियों को खींचते हैं या मोड़ते हैं तो आपकी उंगलियां फट जाती हैं, जो जोड़ को खींचकर एक निगेटिव प्रेशर पैदा कर लेती हैं। ये दबाव तेजी से गैस के छोटे छोटे बुलबुले बनाते हैं जो फूटते या घुल जाते हैं। ये प्रोसेस सिग्नेचर क्रैकिंग साउंड पैदा करता है।